यहाँ पे पोल लगे हुए हैं, वो लगने नहीं दे रहे हैं। जय श्री कृष्णा दोस्तों, राधे राधे। कैसे आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, लेकिन हम तो परेशान हैं। अब आप लोग क्यों परेशान? आज इंदु दीदी ने एकदम से ये जो भाषा चेंज क्यों कर दी? तो आज हम इतने परेशान हैं कि 2 साल से हम इस लाइट के चक्कर से बहुत परेशान हैं। कई बार बिजली विभाग ऑफिस में चले गए, बहुत बार हमने अपनी बात रख दी, क्योंकि ये बात आज वीडियो में इसलिए बोलनी पड़ रही है क्योंकि हमारे घर में जो ना बल्ब हैं फ्यूज हो गए हैं, फ्रिज है, फ्रिज तक ख़राब हो गया है। 100 वोल्टेज मिलती है हमें, जिससे कि हमारे ना कुछ काम नहीं चल पा रहा है। तो क्यों जब वोल्टेज नहीं रहेगा तो मोटर नहीं चलती, मोटर नहीं चलती तो ऊपर टंकियों में पानी नहीं रहता है। तो आज मीडिया भी आ गई है और हमने अपनी बात प्रधान जी तक रखी है कि हमारे यहाँ वोल्टेज नहीं है, और देखते हैं कि अब क्या होता है। लगता है समाधान हो ही जाएगा ना, प्रधान जी आ रहे हैं। और तो दोस्तों हमें काफी उम्मीद है कि आज हमारा भी जो समस्या गर्म पानी से नहालेंगे। क्या समस्या है आपको? बस यहाँ पे तो 2 साल से बिजली की है सबसे ज्यादा समस्या। रोड थी, रोड तो चलो बन गई है, पर अब रह गई हमारी बिजली की। और बिजली का खंभा भी लगवाए हैं, यहाँ पे पोल लगे हुए हैं, वो लगने नहीं दे रहे हैं जिनकी जमीन है। पर हम चाहते हैं कि लगे और लोगों की समस्या दूर हो जाएगी। और जैसा कि मेरी ग्राम सभा झाझरा में मैंने विभिन्न क्षेत्रों में मैं गया हूँ, चुनाव के टाइम भी गया और अभी फिर मैं आया हूँ। जैसे ही मुझे सूचना मिली कि यहाँ पर बहुत बड़ी समस्या है वोल्टेज की, विद्युत वोल्टेज में मैंने आके खुद देखा यहाँ पर, जिस तरह से मैंने वीडियो भी देखी, पुरानी भी देखी और अभी की भी मैंने देखी है, तो यहाँ पर 120-125 वोल्टेज से ऊपर वोल्टेज नहीं जा पा रही थी। ठीक, आप पूरा देते हैं तो हमें वोल्टेज भी पूरी चाहिए हमें, इसलिए हमारी जो समस्याएँ हमारे ग्रामीणों की, वो हमारे ग्रामवासियों की, वो हमें देखनी है समस्याएं। पहले तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा अर्जुन कुमार जी को, जो हमारे प्रधान बने हैं। अभी इन्होंने शपथ ग्रहण भी नहीं की उन्होंने, और ये हमारी समस्या सुनने यहाँ तक आ गए हैं। बहुत बहुत उनका धन्यवाद हम व्यक्त करते हैं। अर्जुन सर को बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज प्रधान जी ने आज हमारी समस्याओं का हल किया और आज हम बिजली ऑफिस में गए और प्रधान जी का धन्यवाद हर टाइम हमारे लिए खड़े थे और हमारी बात आगे रखी और आज हमें बिजली की समस्या क्या समस्या है और क्या प्रधान जी ने बताया कि सप्लाई कट हो रही है और एक ट्रांसफार्मर को लेकर बात की है कि ट्रांसफार्मर लगा भी दिया गया था वहाँ, किसी वहीं के कंज्यूमर के द्वारा उसका विरोध किया गया, जबकि जब वो ट्रांसफार्मर सही जगह लगा हुआ है तो उनको नोटिस कर दिया गया था उनको, और अपने कॉन्ट्रैक्टर को भी, जो ट्रांसफार्मर जहाँ लगा वो सही है उसको चार्ज कर दिया। थैंक यू। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों हमारी समस्या जो है दूर हो गई है और सबके चेहरे पर खुशी आ गई है और हम धन्यवाद करते हैं सबको लोने वाले। तो दोस्तों आज बिजली ऑफिस में आने का मतलब था कि हमें जब लाइट मिल गई थी, ट्रांसफार्मर लग गया था और हमारे एक दिन की लाइट मिलने से दूसरे दिन को हमारा लाइन को कट कर दिया था और आज हमारी जो श्री राम कॉलोनी है पूरी यहाँ इकट्ठा हो रखी थी। इसीलिए कहा जाता है ना, सबका साथ सबका विकास, एकता में बल। क्योंकि रीज़न क्या है कि हमारे क्षेत्र में हर दिन लाइट जो है कट आउट हो रहा था और काफ़ी समय तक लाइट जो है बाधित थी। विद्युत हमें जो मिल नहीं रही थी प्रॉपर, उसके विषय में हम बार बार एसडी साहब से, जेई साहब से बता रहे थे, पर वो आगे तक जो अधिकारियों को है हमारी बात पहुंचा नहीं रहे थे, गुमराह कर रहे थे हमें। तो हमारे यहाँ जो क्षेत्र में थी, एक तो श्री राम कॉलोनी में ट्रांसफार्मर जो नया लगा था उसके विषय में हमारी बातचीत थी। 2.5 साल बाद तो वहाँ ट्रांसफार्मर लगा और लगा भी तो अगले दिन, एक दिन लाइट दी और अगले दिन उन्होंने काट दी। अचानक से फिर ऐसी क्या बात हुई जो लाइन में ना आके लाइन काट गया उस ट्रांसफार्मर, तो वो भी हमारे अंदर गुस्सा था। तो और हमारे यहाँ जो कटआउट हो रहा बार बार 8-8 घंटे का, वो भी हमारे अंदर गुस्सा था। और जो लोगों के छतों पे से पुरानी लाइनें चल रही हैं, लोगों के घर के ऊपर से नंगी तारें जा रही, उसे हटाने का भी हमारा यहाँ पर मुद्दा था। ये क्रेज आई अभी गांव में और उससे उपकरण जो हैं, विद्युत के जो उपकरण थे, मशीनें थी, पंखे थे, फ्रिज थे, वो ख़राब हुए लोगों के। उसके लिए उन्होंने कहा कि एक लिस्ट बना के हमें दे दीजिए और विभाग से जो भी मदद होगी हम उनकी करवाएंगे। धन्यवाद।
बिजली की समस्या दूर होते ही सभी कॉलोनी वालों ने किया धन्यवाद प्रधान जी का। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, राधे राधे।